गाइस वेलकम टू आवर अनदर ब्लॉग्स। तो भाई आज कुछ अलग करवा रहे हैं। अपनी बुलेट का जो फ्रंट टायर है वो बिल्कुल घिस चुका है और उसमें भाई चौड़ा टायर गलवाएंगे। जो जो पीछे गल रहा है ना 200 120 नंबर का है, वो आगे डलवाने की कोशिश करेंगे। अगर डल गया तो ठीक है, नहीं तो वापस दे देंगे टायर ने। फिर चलते हैं, आप तो दिखाते हैं कैसे क्या कुछ कर रहे हैं। तो भाई टायर की कंडीशन देखो कैसी क्या कुछ हो रही है। बिल्कुल कत्ती घिसा पड़ा है। रोड है पे चला देने का दी रोड़ी वोड़ी बैठ गई तो ये पाटे जाओगा सीधा। तो आज इसमें गलवा रहे हैं चौड़ा टायर। एक बार लुक देखियो कैसी क्या कुछ होगी। नंबर प्लेट जो है इसने भी हटा देंगे, लेग गार्ड ने हटा दूंगा। डिपर है उन रख लूँगा, अगर मान ले सही अगर ना लागे तो डिपर आने उतार दूँगा। तो आज लगाऊंगे खाली टायर। अगर टायर ढंग से फिट हो गया तो ठीक है, नहीं तो थोड़ा और छोटा नंबर देखेंगे। पर मेरे साथ ज़्यादातर हो ही जाऊगा। टायर फिट करवाओगे फिर मरगार्ड है इसका, उसका अलग लुक आओगा। तो अब टायर देखो, टायर की केक ऐसी कुछ लुक आओगी। चलते हैं एक बार देरू मिस्त्री का उस दर खुलवाते हैं टायर, फिर करवाने हैं फिर। भाई ये इसमें गल रहा है क्या नंबर का, नंबर कितने लिख रहे टायर के 3, 25, 19 ले लियोगे। देख रहे भाई, यहाँ पूछेंगे टायर के रेट है, जित कम प्राइस में मिलेगा उतने लेवांगे। देखिए भाई कौन क्या नंबर है। चला 120 80 18 120 80 18 दिखा दे भाई। आगे डालना है, आगे फ्रंट में अगलो 120 थोड़ी आगे 120 से डालना मैंने। हाँ ना, जब मैं तो कहूँ मैं आगे डालना मैंने। यो 120 80 18। अरे यो के लिए ना यो थोड़ी ना, गुड्डिया में चाहिए यार। 110 80 18। 110 90 18 हो। हाँ 90 18 जो पीछे लग गए है। क्या बताओ हैं? मैं समझ नहीं रहा हूँ। हाँ समझ रहा है तो फिर दे दे भी तू। समझ ही तो ना रहे हो तू। समझ तो आती दे दे तो यो टायर लगवा दूँ तो ये जब समझवा दूँ। टायर ना पाया करेंगे टायर तुम मिल 100 90 18 भाई वो भी 190 18 ये वो गुड्डिया वाला चाहिए बढ़िया। अरे मैं ये तो गाड़ी का टायर दिखा रखा है तूने। ऐसी गुड्डी का हो बे, मोटी मोटी गुड्डी। हाँ मोटी मोटी गुड्डिया का। हाँ इसमें ये बारीक गुड्डी, वो मोटी गुड्डी है। ना वो ये तो यार जैसे तेरा मुंह है वैसे वही तेरी मां। तो हमने मिला ना, पर यो भाई कुछ ओट है। बता भाई क्या दिन में आ जाएगा टायर? परसों आए। परसों पक्का डन। देख ले एलिमेंट आराम से स्पेशल टायर ले कति पक्का आ जाएगा ने भाई सेठ जी होता तो मैं अभी बता, तो सेठ जी पीछे कोई आदमी आ रहा है, उनसे बात कर रहे हैं। पक्का रहा है मतलब? क्योंकि इन्हों है ना या एमआरएफ वाला ही क्योंकि बनाओ, भाई और यूट्यूब पे वीडियो डलेगी या उसमें और कोई नहीं बनावे। हम सेठ तक हम तो पापा होना तो यही अभी पूछ ले तो पूछता है एमआरएफ वाला थे, वो रोज जाते रहे। तो वो कल आ जाएगा ना, कल परसों। हाँ तो एक पापा होता तो पूछ लेते ना उस पे। तो भाई एक पापा ना है, मैं चाह बनाऊँ मेरे तो बता दी, मैं बता दूँ। मैं चल कोई ना बता दो। क्या पापा की तो भाई फरूक नगर में कई जगह हांड दिए, टायर निकल रहे हैं कितने भी। लोंडे हाँ के देख रहे हैं हम, यहाँ टायर मिलेगा ना, पर यहाँ तो सारे गाड़ियों के टायर धरे हैं। एक बार देख लिया 110 90 19 मिल गया 110 90 19। हाँ यो ये भाई 110 90 19 यो कौन सा है? 110 90 19 यो डलवाना मैंने आगे। डाल दे फटाफट।
मरगाड़ हटवाना है। डल गायो डल गायो। दूंगा मैं रिम में डाल दूंगा। हाँ रिम में डल जाएगा। मरगाड़ में डालो। मरगाड़ खुलवाऊंगे। मरगाड़ दूसरा बनवा रखा है हमने। तू कहीं भी जुगाड़ करवा ला। तो भाई हमने जो टायर मिल गया भाई, और कितने भी नहीं मिला फरूक नगर में, यहाँ मिल गया भाई इन पे। इसके नंबर जो MRF का है, MRF वीर बाबा आ गए। वीर बाबा को देखा 110 90 19 110 90 19। BS6 भाई BS6 BS8 खड़ी और हेलमेट मिला ले बढ़िया भाई। ठीक हो। मैं एक आपको नंबर। ये कैसा ब्लॉग कर दी जा रहे हो जाते हैं अभी। अच्छा। वो अरे मैं रोमांचक भाई ने बुलेट ठोक दी वैन तो आधा दिखा के लाओ मैंने लेवल लोग में। कत्ती खत्म कर दी गए। ना ना हैं? अरे उन BS6 है उनकी भी। आंटी उतरे थी मत हाँ। बस मत जज्जर भाई पहुंच पे पिक्चर देख मारी पड़ को सड़वा था। गिर गया के। ए सुन जो टायर पर जो टायर तो यही है, हम इसने खुलवा ले एक पे। आई पे लेकर आऊँ टायर बदलवा। तो भाई टायर तो हमने मिल गया है। एक बार टायर न खुलवा के और एक बार वापस लेकर आऊंगे इसने। ये चाल ले रहे किसी ठोक दी। यही है क्या वो? लुक आ जाइए एकदम। नीचे की मटाना पड़ेगा ही क्या? नीचे की मटाना पड़ेगा ना। कदम आगे न उड़क जा। मरगाड़ ने भी खोल दिए। मरगाड़ तो आगे ना। तो भैया अभी इतने खुलवा रहे हैं हम। बत्ती गंजा हो रहा है टायर है ना। पाटे भी सजा था तो है ना। पाटक होना चल रहा भाई जुगाड़। लाइन कर लूँ नहीं आओगी देगी मिल गया गलती से। मिल गया गलती से। मैंने भीतर दस देख लिया। मैं पा हो रहा यार। मैं खुद ढूंढ लिया यार। क्या रुपये का है टायर यो है? 2500 अंदर हमारी खातर क्या है? कोई ना कर दे भाई। भाई 2500 रुपये का टायर मिल गया हमने MRF का ओरिजिनल।
इसकी गारंटी वारंटी कुछ 5 साल की खुलने की गारंटी है, गटपट्टी ना है, खुला तो कौन है वो? भाई यो टायर था ट्यूब वाला, ये ट्यूब पड़ी इसमें मेरे पंचर हुए पड़े हैं, जो इसने करवाऊंगे ट्यूबलेस। ट्यूबलेस की पाइप लगा दी भाई। इनने अगर ट्यूब वाले करवाओ तो ट्यूब वाले भी हो जाएंगे है ना, ट्यूबलेस ज़्यादा सही है पर। डिस्क इस मान ले ऐसे खड़ी है बाइक, तो डिस्क है लेफ्ट साइड में, तो लेफ्ट साइड में चलाओ तो सीट है लेफ्ट साइड में, आउटसाइड एक ने गलवा दिया था, आउटसाइड अलग कर दी थी साइड, फिर दोबारा गलवा के लेके आया, साइड अलग कर दी थी टायर में। हाँ टायर की फिटिंग होने लग रही है भाई, देखते हैं कैसी क्या कुछ लुक आओगी, मॉन्स्टर लुक आओगी। हमने लगाऊंगा बुलेट मॉन्स्टर लुक। ओए लौंडे हैं लेकर डटवा दूंगा ना, आधा दिन नहीं होगा दल मर गया है आज वाला इंडिकेटर ब्लैक कार्ड वो तो चल गया हम लोग होने ये पूरा करता चलिए आया दुकान में चला देखा कैसी खेल उगाओगी। देखो भाई कितना चौड़ा टायर, आज इसकी में पीछे गलवाया था हमने। टायर हो गया भाई बिल्कुल रेडी करवाऊंगे इसने फिट, सही है फिट। एक काम करते, मर गाड़ी भी हटा दे, जो लैग गाड़ी भी हटा दे, पत्ती समेत हटाना ना पत्ती समेत हटा दे, मर गाड़ी का लाऊंगा ना पेंट करवाना।
बैक गार्ड में एक दिन मेरे किसको बनाइए वीडियो चल रही है। शक्ल ला दे भाई, शकल दिखा दो। शकल तो मैंने यार, तेरा भी चालना चाहिए। मैकेनिक कौन है जब खोल गेर दिया इन्हें। लगा भाई टायर लगा टायर यार लगा भाई, लुक चेक करो। लोग चेक करो बैक होंदे से हैं कौन सेट खराब हो रहा है? गाल दे तो फिर, गैल गाल ले दे। क्या चीज? कौन सेट कौन सेट? हैंडल का लड़ पालन का सिस्टम रहेगा करो। तो टायर फिट था और हल्का सा खर्चा हो रहा है इसमें। दिखाइए भाई, ये चीज़ खराब हो गई है तो ये चीज़ हम नहीं डलवा रहे हैं। एक बार इनको बोलते हैं कौन सेट। अच्छा बोलते हैं तू जाके खत्म हो गई बोली। इनको बोलते हैं कौन सेट। ये ऊपर है ना। अब हैंडल करती नू हो जाएगा, करती एक नंबर करती स्मूथ स्मूथ हो जाएगा। स्मूथ हो जाएगा बस ये। हाँ स्मूथ हो जाएगा। पीछे वो है टायर, पीछे भी 110 का। सही है पीछे पिछला 120 है मेरा, क्लासिक वाला है वो। 80 में गल रहा है वो 110। टायर लगा दे भाई। गंदे बंदे कर दे भाई फिट। देखिए आगे, देखिए आगे तक देख। देखिए कुछ लुक कमेंट कर दियो अगर अच्छी लग रही है तो, नहीं तो दूसरा मरगाड़ी उल्टा मरगाड़ी लगवा दूंगा मैं तो। चोट मार गाड़ में पड़े अक्सर इधर से हो जाएगा चोट मार दे। चल ग्रीस लगा दे। पतला लग रहा है थोड़ा टायर है ना। ऐसा क्यों है? इसकी पीछे ही लगा पुरान कर लेंगे बड़ा उसके लिए 120 तो नहीं आता ही मैं लगा देता। 120 वैसे ना आता ही है। 110 है वो, खोल के देख सीआईडी उन्हें बेर चाल देगा दुकान पे अंग्रेज मत बनो ज्यादा। ठीक है
देखो भाई किसा लग रहा है। देखे नंबर प्लेट हट जाएगी, जो हट जाएगा डिपर हट जाएंगे, फिर देखिए नंबर गार्ड लग जाएगा जब। कल भी तो वीडियो गया नहीं है मैंने। वो टाइट टाइट कर दे, टाइट कर दे तू हटा। हाँ यहाँ का तो ठीक है। हाँ फिर मैं मोड़ती आना हाथ बिठागा ने। हाँ है कुछ एक नंबर। अगला व्लॉग देखियो भाई, उसमें और कुछ अच्छी जिन तो किसी भी ना लाग रही उसमें देखिए एक नंबर लुक आओगी। अगले व्लॉग में बने रहियो और बता दियो कमेंट में कैसी क्या कुछ लग रही है। सही होगा ये। तो चलती ओड़ की देखो भाई कैसी क्या कुछ लग रही है। एक नंबर। चलो चल रही है एक नंबर फटाफट। अरे थंबनेल तो यही लगाऊंगा जब पब्लिक देखेगी। सही बात। हैंडल में बबलिंग तो ना है ने, कुछ भी ना है ने। है क्या होता है बबलिंग? वो थोड़ा झोला सा मारती हो ना है ने। परफेक्ट है बिल्कुल। तो गाइस कमेंट में बता दियो कैसी क्या कुछ लुक लग रही है अपनी बुलेट की। और यार चैनल में सब्सक्राइब करे करो, वैसे वीडियो देख कर भाग जाओ तुम तो। कित का है?